हेलो गाइस, आप देख सकते हो कि मैं दोनों ट्रैक्टर को ट्रॉली में ले आया हूँ। आपको भी ये करना है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। और मैं बताता हूँ आपको कैसे करना है। तो गाइस, आपको सबसे पहले ट्रैक्टर कस्टमाइज में जाना है। कस्टमाइज के बाद ये दिख रहा है गार्डनिंग के बगल में, इसमें क्लिक करना है। तो यहाँ ट्रैक्टर में जाएंगे, ये बिग ट्रॉली, बस ट्रॉली को कर लीजिए। मैं बिग ट्रॉली ले रहा हूँ। फिर आपको AI ऑन करना है। फिर आपको AI ऑन जाना है। फिर आपको फिर से वापस जाना है वही ट्रैक्टर में। फिर कस्टमाइज में जाकर मेरे साथ फिर यहाँ ट्रैक्टर में जाकर क्लिक कर दीजिएगा। फिर आपका ट्रॉली और ट्रैक्टर अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर दिख रहा है अभी भी ट्रॉली अप डाउन होता है, ओपन क्लोज होता है। तो मैं भी डाल के दिखाता हूँ ट्रैक्टर पे। यहाँ से मैं ओपन कर लिया, बस ट्रॉली ओपन करना है। अब करता हूँ थोड़ा सा, बस थोड़ा सा अब करना है, ज़्यादा। तो हेलो गाइस, आप देख सकते हो मैं अपने ट्रैक्टर को इसमें लोड कर दिया। तो आपको वीडियो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी।